एक बार आप ये आवाज़ सुनो, ऑल्टो K10 है, गाड़ी मिसिंग कर रही है बहुत ज़्यादा, वाइब्रेट कर रही है। गाड़ी मिसिंग करने का जो रीज़न होता है वो ये रीज़न होता है कि फ्यूल या करंट या एयर प्रॉपर ना मिल पाना, जो इंजन में अंदर फायरिंग होती है। अब देखिए उसमें हमने चेक कर लिया था, स्पार्क प्लग, इग्निशन कॉइल सब ठीक थी। ये जो इंजेक्टर हैं इसके, ये पूरे चोक हो रखे हैं क्योंकि ये गाड़ी सीएनजी पे ज़्यादा चलती है और पेट्रोल पे बहुत कम चलाते हैं। जितने भी सीएनजी गाड़ी के ओनर हैं भाई, इस चीज़ का ध्यान रखें, पेट्रोल पे आपको गाड़ी चलानी है वरना आपका यही वाला कंडीशन हो सकती है। ये देख लो, इंजेक्टर पूरा चोक है। अलग से लगा के चलाया, दो में तो पेट्रोल आ ही नहीं रहा, सिर्फ एक में आ रहा था। अब इसके लिए हमें क्या होता है कि इसका टैंक भी इसलिए खोलना पड़ेगा क्योंकि पेट्रोल का प्रेशर भी इसमें बहुत कम आ रहा है। यानी कि जो फ्यूल पंप है इसका वो भी वीक है, उसकी मोटर, तो वो भी खोलेंगे नेक्स्ट पार्ट में।